तो गाइस रात के बज चुके हैं 2 और ये मेरे फ्रेंड्स ने मेरे को दूर से देखा बालकनी से और ये इधर खड़े हो गए बेचारे, तो इनकी पेट पूजा करके आते हैं। छोटे छोटे तमाशे जैसे पानी बताशे हाथों से ना जाने दे, हाले हाले झरोके चल खोले खुशी